नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है एग्ज़ाम पाथफाइंडर में, जहां हम आपके लिए गवर्नमेंट जॉब्स, कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम्स, एडमिशन और वैकेंसी से रिलेटेड लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन और अलर्ट्स लेकर आते हैं। इसके लिए आप हमारे प्लेटफॉर्म alert.exampathfinder.com पे विज़िट कर सकते हैं, या फिर अगर आप चाहें तो हमारा ऐप जो है EPF अलर्ट ऐप, उसको भी प्ले स्टोर से इजीली इंस्टॉल कर सकते हैं। तो बढ़ते हैं आज के वीडियो की तरफ। हाई कोर्ट ऑफ दिल्ली के द्वारा एप्लीकेशन निकाली गई थी सीनियर पर्सनल असिस्टेंट और पर्सनल असिस्टेंट एग्ज़ाम के लिए 2023 में। तो उसके जो इंग्लिश टाइपिंग टेस्ट है उसका एडमिट कार्ड रिलीज़ हो चुका है। इससे जुड़ी बाकी की जो भी जानकारी है वो मैं आपको नोटिफिकेशन के थ्रू दूंगी। तो बढ़ते हैं नोटिफिकेशन की तरफ, जो इनके द्वारा जारी किया गया है। बाकी की अन्य जानकारी के लिए यहाँ पे अन्य अटैचमेंट्स हैं, जिनको आप डाउनलोड करके देख सकते हो। जो एडमिट कार्ड नोटिस है, इसको भी आप यहाँ से डाउनलोड करके गो थ्रू कर सकते हैं। तो इस तरह से आप देख सकते हैं, यहाँ पे लिंक है, इस पर जब आप क्लिक करेंगे तो आप डायरेक्टली पोर्टल पे विजिट करेंगे। उसके बाद आप अपना एप्लीकेशन नंबर, डेट ऑफ बर्थ और सिक्योरिटी पिन डाल के लॉगिन करके अपने एडमिट कार्ड को डाउनलोड कर सकते हैं। पोर्टल का लिंक आपको PDF में मिल जाएगा, तो आप डायरेक्टली पोर्टल पे विजिट करके अपने एडमिट कार्ड को डाउनलोड कर सकते हैं। मैंने आपको इससे रिलेटेड सारी जानकारी सुनिश्चित कर दी है। इससे रिलेटेड अपडेट से बने रहने के लिए आप इवेंट को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। साथ ही यहाँ डाउनलोड एडमिट कार्ड का ऑप्शन भी है, जिस पर क्लिक करके आप डायरेक्टली पोर्टल पर विजिट कर सकते हैं और अपने एडमिट कार्ड को डाउनलोड कर सकते हैं। ये फीचर हमारा प्लेटफॉर्म प्रोवाइड करता है। और अगर आप कोई भी इंफॉर्मेशन शेयर करना चाहते हो तो डिस्कस बटन पर क्लिक करके हमारे कम्युनिटी प्लेटफॉर्म community.exampathfinder.com पे विज़िट कर सकते हैं। इसका जो लिंक है मैं आप लोगों की मदद के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगी। जब आप स्क्रॉल करके नीचे आएंगे तो यहाँ पे राइट ए रिप्लाई का सेक्शन है, यहाँ पे आप रिप्लाई करके इन्फॉर्मेशन शेयर कर सकते हैं और डिस्कशन स्टार्ट कर सकते हैं फेलो कैंडिडेट्स के साथ। ये अलर्ट प्लेटफॉर्म है, यहाँ पे सारी नोटिफिकेशन सेक्शन वाइज बाइफरकेटेड हैं। अपडेट एडमिट कार्ड से रिलेटेड है, तो लेटेस्ट एडमिट कार्ड के सेक्शन में आपको ये इवेंट ईजिली मिल जाएगा। आप इजली इवेंट्स को सर्च कर सकते हैं। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। मैं आशा करती हूँ कि आपको अधिक से अधिक इन्फॉर्मेशन मिल पाई होगी। वीडियो अच्छा लगे तो उसे लाइक एंड शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो में अंत तक बने रहने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। मिलते हैं अगली वीडियो में।